नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल यूनिक हेल्थ टॉक्स में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज का YouTube वीडियो खांसी से संबंधित है। बलगम वाली खांसी को हम किस प्रकार ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज हम बात कर रहे हैं बलगम वाली खांसी के विषय में। जब भी खांसी होती है और उसके साथ बलगम निकलता है तो उससे बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। कई बार हमारे फेफड़ों में बलगम जम जाने की वजह से सीने में अकड़न महसूस होती है, दर्द महसूस होता है। हम 2 मुद्राओं के अभ्यास, लिंग मुद्रा और सूर्य मुद्रा के अभ्यास के द्वारा बलगम वाली खांसी को ठीक कर सकते हैं। आइए देख लेते हैं लिंग मुद्रा किस प्रकार करनी है। लिंग मुद्रा करने के लिए आप अपने दोनों हाथों की उंगलियों को इस तरह से रखें और आपस में मिला दें और अंगूठे को सीधा रखें। इस प्रकार आपकी लिंग मुद्रा बन जाती है। इस मुद्रा का अभ्यास आप 2 से 5 मिनट करें, इससे अधिक ना करें। आइए देख लेते हैं सूर्य मुद्रा किस प्रकार बनेगी। सूर्य मुद्रा करने के लिए आप अनामिका उंगली को मोड़ के अंगूठे के निचले हिस्से पर लगाएं और अंगूठे से अनामिका उंगली को दबा दें। बाकी 3 उंगलियां आपकी सीधी रहेंगी। इस प्रकार से आपकी सूर्य मुद्रा बन जाती है। सूर्य मुद्रा का अभ्यास आप 5 से 15 मिनट कर सकते हैं। इन दोनों मुद्राओं को आप सुबह शाम दोनों टाइम कर सकते हैं। 1-2 दिन के अभ्यास के बाद ही आपको आराम आ जाएगा। दोस्तों, अब देख लेते हैं इसमें हमें सावधानी क्या रखनी है। जब भी हम इन दोनों मुद्राओं का अभ्यास करें तो हम अधिक से अधिक लिक्विड चीज़ें यानी कि तरल पदार्थ ज़्यादा लें, जैसे पानी, सूप, दूध, नारियल पानी इत्यादि। क्योंकि लिंग मुद्रा और सूर्य मुद्रा के अभ्यास से हमारा बॉडी का टेम्परेचर जो है वो बढ़ जाता है। यदि हम पानी नहीं पिएंगे या तरल चीज़ें नहीं लेंगे तो हम डिहाइड्रेट हो सकते हैं। दूसरी सावधानी दोस्तों हमें ये रखनी है, जिन लोगों को सूखी खांसी है वे इन मुद्राओं का अभ्यास ना करें। सूखी खांसी के विषय में मैं अपना अगला वीडियो जल्द ही डालूंगी। और सबसे महत्वपूर्ण बात दोस्तों, यदि इन मुद्राओं के अभ्यास के बाद भी आपको 15 दिन तक लगातार खांसी रहती है तो आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। आशा है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।